নাকের মধ্যে এরকম সুরসুরি দিতে হবে আর হাঁচি হাঁচি করবি और এমনি খালি শীতল বার হয়ে যাবে। হ্যাঁ কিছু হবে না। তারপরে ওই বেসিনে গিয়ে যেখানে হাত ধুই যে আমরা ওখানে গিয়ে নাকটাকে এরকম করে ঝাড়ে দেখাতে হবে, তার আগে ঝাড়বি না, বুঝতে পারলি? हेलो फ्रेंड, नमस्ते जोहर, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं प्रिया पहान आ चुकी हूँ नया चैलेंजिंग वीडियो लेकर, जो कि आज देख रहे हैं। चुप कर तोरा। तो आज देख रहे हैं ये मेरा भांजा और भांजी, जो कि बहुत नटखट है, देख सकते हैं अभी भी लड़ाई कर रहे हैं। तो मैंने सोचा चलो चैलेंजिंग वीडियो बना रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए तो और भी मज़ा होता है, तो इसलिए मैंने भांजा और भांजी को ले लिया। तो आज का चैलेंज है स्नीजिंग चैलेंज, जो कि ये दोनों तो कभी किया नहीं है। मैं और मेरे हस्बैंड किया था पहली बार, लेकिन आप लोग इसमें ट्विस्ट लाने के लिए बोला था, जो कि स्नीजिंग के बाद जो नोज़ के अंदर से जो निकलता है वो आप लोग बेसिन के पास जाकर मतलब बोले थे कि निकालो, दिखाओ पास से, तो हम लोग नोज़ ब्लोइंग भी दिखाएंगे। तो चलो चैलेंज स्टार्ट करते हैं ज़्यादा बातें ना करते हुए। तो हाँ और इसका दांत नहीं है सामने का। तो ये रहा ईयरबड, जो कि हम लोग इससे करेंगे। पहले तो करेंगे ईयरबड से, तो देख सकते हैं ईयरबड, और बाद में हम करेंगे हरी मिर्च से, तो देख सकते हैं। तो इससे हो तो अच्छा है, नहीं तो इससे करेंगे। तो चलो फर्स्ट इससे करेंगे, ईयरबड से, हम लोग देख ही सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करो, अपने अपने अच्छे से करो, ठीक है। मेरा थोड़ा सा नोज का प्रॉब्लम है, तो मालूम नहीं क्यों। सामने दिखे हाथी करबी, ठीक है, लुकाई लुकाई हाथी करबे ना, सीधा हाथी करबी। ऐसे नहीं, अच्छे से करो, इस तरह आओ थोड़ा सा। मेरे आंखों में आंसू आ रहा है, लेकिन स्नीज नहीं हो रहा है। इसका हुआ है एक बार, क्या করে দিচ্ছি দেখি তো, আমি করে দিচ্ছি যে আর তিনবার হলো না, কোনটা ভালো হচ্ছে আমার ধারিস না, গুদগুদি লাগছে। করোটা দিয়ে সরবি না, এদিকে আয়, ভিডিও থেকে সরবি না। मेरा तो हो ही नहीं रहा है। कर करते था হাঁচিটা আসতে দে, তুই তো আসতে দিচ্ছি না, আগে ছড়াই দিচ্ছি।
তবে হাঁচি করবি, নাটক করবি না। হাঁচি করে ঠিক আছে, অনেকবার দেখতে গেছি। ওটা মুখে নিচ্ছে। মুখে দিচ্ছি না, ভাগিয়ে দিচ্ছে। ওকে দুটা कर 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 फटाफट कर। मेरे तो हो ही नहीं रहा है स्नेज, मेरे तो छींक निकल ही नहीं रही है। হাঁচি করেছি, হাঁচি হয়েছে, কাকি হচ্ছে না, হাঁচি হয়েছে। ইয়েস ইয়েস, হাঁচি। আমার চোখে জল আসছে কিন্তু হাঁচি আসছে। কাকি দেখ, আমাকে দেখ। মুখে চলা যায়। ওটা বুঝিস না, ঠিক আছে, ধর लौका दिए करे बात। अभी हरी मिर्च से करेंगे हम सभी, तो चलो स्टार्ट करो। तो इससे भी नहीं हो रहा है, इसका 2 बार शायद हुआ है, और उसका उस भांजे का नहीं हुआ है और मेरा भी नहीं हुआ है। और नोज ब्लोइंग शायद नहीं आएगा रास्ते। तो चलो अभी तो बाहर जाके नोज का जो भी अंदर का है वो भी निकालने की कोशिश करेंगे, तो देखते हैं निकालता है कि नहीं। तो चलो, एक तो बाहर चले गए हैं। कैमरा सारे बार भाग जाओ ना। और क्या आ रही है, भागो भागो भागो। और जो भी है इतना ही निकला, तो इससे आगे और नहीं निकलेगा। कोशिश करूंगी फिर भी नहीं निकलेगा। तो इतना ही था। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और भी इंटरेस्टिंग हम लोग चैलेंज लाते रहेंगे, तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कौन सा वाला चैलेंज हम लोग करें, जो कि हम लोग तीनों करेंगे। तो ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए अच्छा।